ओम गुरुदेवाय नमः। ओम परमात्मने नमः। अथ चतुर्थ स्कंद प्रारंभ। अखंडम अनंतम सहज दयालम परमेश्वरम नमो नमः। एकथम अनादिम अगाधम सर्वाकारम सर्वेश्वरम नमो नमः। गुणागारम गुण निर्लिप्तम गुणाभासित गुणेश्वरम नमो नमः। अक्षरम निराकारम जगताधारम जगतेश्वरम नमो नमः। हे अखंड अनंत सहज में दया करने वाले परमेश्वर, आपको नमस्कार। हे एकथनीय अनादि अगाध सब आकारों में रहने वाले सबके ईश्वर, आपको नमस्कार। हे गुणों के घर, गुणों से निर्लिप्त रहने वाले तथा गुणों के द्वारा आभासित होने वाले गुणों के ईश्वर, आपको नमस्कार। हे अक्षर निराकार जगत के आधार और जगत के ईश्वर, आपको नमस्कार। विश्व सदृश्यम विश्व मूलम विश्व पारम विश्वेश्वरम नमो नमः। जीव रक्षकम जीव भक्षकम जीव पादकम जीवेश्वरम नमो नमः। धर्माधारम धर्मापारम धर्म सदृश्यम धर्मेश्वरम नमो नमः। भक्त वत्सलम भक्त रक्षकम भक्ताधारम भक्तेश्वरम नमो नमः। हे विश्व के रूप में दिखाई पड़ने वाले विश्व के मूल तथा विश्व से परे और विश्व के ईश्वर, आपको नमस्कार हो। हे जीव के रक्षक भक्षक तथा जीव को पैदा करने वाले जीव के ईश्वर, आपको नमस्कार हो। हे धर्म के आधार धर्म से परे और धर्म के सदृश धर्म के ईश्वर, आपको नमस्कार। हे भक्त वत्सल, हे भक्तों के रक्षक, हे भक्तों के आधार व भक्तों के ईश्वर, आपको नमस्कार हो। प्रकृति मूलम प्रकृति प्रापारम प्रकृति सदृश्यम प्रकृतिश्वरम नमो नमः। भाव मूलम भाव पारम भाव रूपम भावेश्वरम नमो नमः। उपमा मूलम उपमा पारम उपमा रूपम उपमा महेश्वरम नमो नमः। अहम तमेव शरणम शरणागतेश्वरम नमो नमः। हे प्रकृति के मूल प्रकृति से परे प्रकृति के सदृश व प्रकृति के ईश्वर, आपको नमस्कार। हे भावों के मूल भावों से परे भावों के रूप व भावों के ईश्वर, आपको नमस्कार हो। उपमा के मूल उपमा से परे उपमा के रूप में वे उपमा के ईश्वर, आपको नमस्कार। हे शरणागतों के ईश्वर, मैं आपकी शरण में हूँ, मैं आपकी शरण में हूँ। अजर अमर अलख बिलख तुम निरंजन निराकार, बाहिर भीतर सब तुम्ही करहूँ कोटि कोटि नमस्कार। हे परमपिता, आप अजर अमर हैं, आप जानने में नहीं आते वाले हैं तथा आप ही भक्तों के लिए जानने में आने वाले हैं। आप निरंजन निराकार हैं। हे प्रभु, आप बाहर भीतर सब जगह है। मैं आपको करोड़ों करोड़ों नमस्कार करता हूँ। तुम ही सकल इह मैं बूझा, तुम ही छाड़ नहीं हेतु जग दूजा, सृष्टि सकल तुम ही उपजाई, नहीं संशय समझा मैं मन माही। हे परमपिता, आप ही सब कुछ हैं, ये अब मेरी समझ में आ गया है तथा इस जगत का कारक आपके अलावा दूसरा कोई नहीं है। ये समस्त सृष्टि आपने ही पैदा की है, इसमें अब मुझे संदेह नहीं है। ये मेरे मन में समझ आ गया है। अबहु जिज्ञासा मोर मन माही, केहि हेतु तुम सृष्टि उपजाही, केहि विधि प्रगटे सुर नाना, समझाई कहूँ कृपा निधाना। हे प्रभु, मेरे मन में अभी भी ये जानने की जिज्ञासा बनी हुई है कि आपने किस कारण से ये समस्त सृष्टि पैदा की है तथा किस प्रकार विभिन्न देवताओं को प्रकट किया है। हे कृपा निधान, ये सब मुझे समझा कर कहिए। के विधि चलई प्रकृति तोरी, कहू नाथ मम मति अति भोरी, तुम करता तो अकर्ता कहाई, के विधि इह संभव गुसाई। हे नाथ, आपकी प्रकृति कैसे संचालन होती है, ये मुझे बताइए। मेरी बुद्धि भोली है, आप ही सब कुछ करने वाले हैं, तो भी आप अकर्ता ही कहलाते हैं। ये सब कैसे संभव है। संक्षेप सुत कहूँ बखानी, सत्य वचन नहीं को कहानी, मोर संकल्प सृष्टि उपजाई, संकल्प सहज जोई प्रगटाई। हे वत्स, मैं संक्षेप में तुम्हें बताता हूँ, सुनो।
ये कोई कहानी नहीं है, ये तो सत्य बात है कि मेरे संकल्प से समस्त सृष्टि पैदा हुई है और संकल्प पैदा होना मेरा सहज स्वभाव है, इसलिए ये समस्त सृष्टि पैदा हुई है। संकल्प से सृष्टि भई, सृष्टि सकल प्रकृति अपार, दृष्टा बनी मैं देखत रहूं सब जगत नित्य व्यवहार। संकल्प से सृष्टि पैदा हुई है और समस्त संकल्प ही अपार प्रकृति के रूप में प्रकट है। मैं तो इसलिए दृष्टा बनकर समस्त जगत के व्यवहार को देखता रहता हूँ। जैसे वचन निक्षत मुखते, ऐसे ही संकल्प प्रगट है मुझते। वचन स्वतंत्र जैसे वक्ता, ऐसे उभयों में संकल्प जगता। जैसे वक्ता के वचन मुख से निकल जाते हैं, ऐसे ही मुझसे संकल्प प्रकट हो गया है। जैसे वक्ता से वचन स्वतंत्र हो जाते हैं, वैसे ही मेरा संकल्प मुझसे स्वतंत्र हो गया है। वचन फिरत नहीं युक्ति कोई, संकल्प हूँ वापिस नहीं होई। वचन प्रभाव दूसरे वचना, ऐसे ही प्रेर हूँ मोरी रचना। जैसे बोले हुए शब्दों को वापस लेने की कोई युक्ति नहीं होती है, वैसे ही मेरा संकल्प वापस नहीं हो पाता है। परंतु दूसरा वचन बोलकर जैसे पहले वाले वचन को प्रभावित किया जा सकता है, वैसे ही मैं मेरी सृष्टि को प्रेरित करके प्रभावित करता रहता हूँ। वक्ता भिन्न अभिन्न वचना, समझ ऐसे सुत इह रचना। सोई मैं करता करता कहाऊं, इतने समझ सत्य बताऊं। जैसे शब्द बोलने वाला वक्ता शब्द से भिन्न भी होता है और अभिन्न भी होता है, ऐसे ही मैं मेरी सृष्टि से भिन्न भी हूँ और अभिन्न भी हूँ। इसलिए मैं सब कुछ करने वाला और कुछ भी नहीं करने वाला कहलाता हूँ। हे वत्स, सत्य बता रहा हूँ, मेरा भेद इतना ही है, तू समझ। मोर प्रेरणा चलई प्रकृति सारी, नहीं संशय कहूँ सत्य विचारी। मैं प्रगट हूँ जग नाना रूपा, मैं देवी देवता कला अनूपा। मेरी प्रेरणा से ही समस्त प्रकृति संचालित होती है। मैं सत्य कह रहा हूँ, इसमें संशय नहीं है। मैं ही संसार में नाना रूपों में प्रकट हूँ। मैं ही देवी देवता आदि अनुपम कलाओं से युक्त हूँ। लघु बड़ जीव जग सब मोर ही, अंश जान सो मोते प्रगट जीव सकल, मोते मिल ही आन। संसार के समस्त छोटे बड़े जीव मेरे ही अंश जानने चाहिए। ये सब जीव मुझसे ही प्रकट होते हैं और मुझ में ही आकर मिल जाते हैं। उत्पत्ति देव कहूँ मरमा, नहीं भिन्न ई प्रकृति धर्मा। जय भांति भई मानुष दरकारा, से ही मत देव कल्पना अपारा। हे वत्स, अब मैं देवताओं की उत्पत्ति के मर्म को कहता हूँ, सुनो। देव उत्पत्ति प्रकृति के धर्म से भिन्न नहीं है। जैसे जैसे प्रकृति से मनुष्य की जरूरत पड़ती गई, वैसे वैसे ही देवताओं की कल्पना होने लग गई। मैं ही भयऊं सकल देवाधि देवा, करहूं विश्वास वचन मेवा। मोर ही प्रेरणा अंसा, बनी देव करहं पूर्ण मनसा। हे वत्स, मैं ही समस्त देवताओं का मूल हूँ। तुम मेरे वचनों का विश्वास करो। मेरे हृदय की प्रेरणा के अंश ही प्रकृति में देवता बनकर सब लोगों के मन की इच्छा को पूर्ण करते रहते हैं। मोर प्रेरणा प्रकृति उपजाई, क्षमता पूर्ण तय रही समाई। पंचभूत सोई प्रकृति आधारा, मोर चेतना भई तिन सहारा। मेरी प्रेरणा ने प्रकृति को पैदा किया है, इसलिए उसमें समस्त क्षमता समाहित है। पांच भूत जल पृथ्वी अग्नि वायु और आकाश ही प्रकृति के आधार हैं तथा मेरी चेतना प्रकृति का सहारा है। प्रतिभूत देव कल्पना भाई, सब जदपि मोर ही प्रभुताई। जल दरकार मानस सुहाई, वर्ण सोई जल देव कहाई। प्रत्येक भूत तत्व को आधार बनाकर मनुष्य ने देवताओं की कल्पना शुरू कर दी। हालांकि कल्पना करने में भी मेरी ही क्षमता निहित होती है। जब मनुष्य को जल की आवश्यकता हुई तो जल देवता के रूप में वरुण की कल्पना कर ली। धरण भरण सब भा जमीते, अर्थ कल्पना की निज मति ते। अग्नि दिन होई नहीं आहारा, सोई कल्प अग्नि देव पुकारा। जब सब जीवों का धारण होना और सबका भरण पोषण पृथ्वी बिना संभव नहीं होता, इसलिए मनुष्य ने अपनी बुद्धि से कल्पना करके पृथ्वी को देव मान लिया।
बिना अग्नि तत्व के भोजन संभव नहीं है, इसलिए अग्निदेव की कल्पना हो गई। जीवन आधार वायु सुहाई, सोई कल्पित वायु देव बनाई। भयउ आकाश अनंत अपारा, सो कहीं देव मनुज पुकारा। जीवन का आधार वायु होता है, इसलिए कल्पना करके वायु देव बना लिया। आकाश अनंत और अगाध होता है, इसलिए आकाश को भी देवता मान लिया। सब कल्पना देव भई, कीन मनुज भावानुसार। मोर प्रेरणा सब करही, देखी जीव व्यवहार। मनुष्य ने भावों के अनुसार कल्पनाएं की हैं और ये कल्पनाएं ही देवताओं का रूप धारण कर ली है। मेरी प्रेरणा ही सब फल देने वाली होती है, जो जीव का व्यवहार देखकर ही सारे फल देती है। प्रतीक्षा सुत देव उपजाई, मर्म परम सोई तो ही बताई। मोही छाड़ नहीं को जग दूसर, मैं ही देव मूल महीश्वर। हे वत्स, मनुष्य की प्रत्येक इच्छा के अनुसार देवताओं की कल्पना हो गई है। ये परम रहस्य मैंने तुमको बता दिया है। मेरे अलावा इस संसार में दूसरा कोई नहीं है। मैं ही सब देवों का मूल हूँ तथा मैं ही भगवान हूँ। मैं ही चेतन पुरुष सुहाई, नारी प्रकृति जग धारण माई। मोर नारी सोई शक्ति अपारा, नाना नाम परई भवन भाव अनुसारा। मैं ही जगत में चेतना के रूप में पुरुष हूँ और मेरी प्रकृति ही जगत को धारण करने वाली माता है। मेरी नारी होने के कारण उसमें अपार शक्ति होती है, इसलिए भावना के अनुसार उसके अनेक नाम हो गए हैं। सकल करही वो परिचालन, सोई नाम अन्नपूर्णा धारण। सब लक्षण युक्त शक्ति मोरी, सोही मातु लक्ष्मी भई सुत तोरी। वो शक्ति सबका पालन करती है, इसलिए अन्नपूर्णा नाम धारण किया है। तथा मेरी प्रकृति शक्ति समस्त लक्षणों से युक्त है, इसलिए वो लक्ष्मी के नाम से जानी जाने वाली तेरी माता है। सवधारई सोई शिवा कहाई, सौ बस भई सोई सवधा माई। मंगल मूल वो त्रिगुण धारी, निगम पुराण मंगला पुकारी। जीव के शरीर को धारण करने वाली शक्ति होने के कारण वो शिवा कहलाती है तथा वो स्वयं के अधीन ही होती है, इसलिए सवधा कहलाती है। वो शक्ति मंगल का मूल तथा 3 गुणों को धारण करने वाली होती है, इसलिए निगम पुराणों ने मंगला शक्ति के रूप में वर्णन किया है। दुर्ग समान दुर्गम भई, सो जग दुर्गा कहाय। कालातीत एक रस महाकाली, सोई नाम धराय। वो प्रकृति शक्ति दुर्ग के समान अभेद होती है, इसलिए दुर्गा कहलाती है तथा सदा एक रस व काल से अतीत होती है, इसलिए संसार में महाकाली के नाम से जानी जाती है। सकल गुणमयी सृष्टि आधारी, इह करता भरता हरता जग सारी। भाव आधार सो भवानी कहाई, सूर्यवास सरस्वती सुभाई। ये शक्ति समस्त गुणों से युक्त होकर सृष्टि का आधार बनी हुई है। ये समस्त संसार की कर्ता भरता वो हरता बनी हुई है, इसी से भाव पैदा होते हैं, इसलिए ये भवानी है तथा सुरों चंद्र स्वर व सूर्य स्वर में निवास करने के कारण सरस्वती कहलाती। यही भांति भय नाम अनंता, सब घट वास मसक पर जनता। यह अधीन सब क्षमता भाई, महिमा शक्ति को सके न गाय। इस प्रकार प्रकृति शक्ति के अनंत नाम हो गए हैं। ये शक्ति तो मच्छर से लेकर सभी जीव जंतुओं में निवास करती है, इसके अधीन समस्त जगत की क्षमता समाहित होती है, इसलिए शक्ति की महिमा को कोई पूर्ण रूप से बता नहीं सकता। ज्ञान विज्ञान सब इह विभूति, होवत सकल विधान करतूति। कारज कारण विधान आधारा, चल ही विधि ले क्रिया सहारा। ज्ञान विज्ञान सब प्रकृति की विभूतियां हैं तथा जो भी घटनाएं घट रही हैं वे सब विधान के अनुसार हो रही है। कार्य और उसका कारक ही विधान का आधार होता है तथा विधि क्रिया का सहारा लेकर चलती है। प्रकृति सोई मातु जगदम्बा, घट घट बास सब अवलंबा। आदि अंत नहीं को आधारा, निज बस निज सोहम सहारा। प्रकृति शक्ति ही जगत माता जगदम्बा है, जो सब जीवों के हृदय में निवास कर सबको आधार देती है। इस जगदम्बा शक्ति की न कोई शुरुआत है और न ही इसका अंत है तथा इसका कोई आधार भी नहीं है।
तथा ये केवल स्वयं के ही बस में होती है तथा स्वयं ही स्वयं को आधार दे। महिमा अमित अपार अति ऋषि मुनि वेदन सके बखान, सो ही नारी प्रकृति मोरी जगत जननी सुत जान। इस शक्ति की महिमा अमित व अपार है, जिसका पार ऋषि मुनि और वेदों ने भी नहीं पाया है। ये प्रकृति शक्ति ही मेरी हृदय स्थित नाड़ी है, इसी को जगत को पैदा करने वाली जानो। मातु शरण सदा सुखदाई, जगत मातु मोर प्रकृति भाई। उचित रहे प्रकृति शरणा, सहजई बही आनंद झरना। माता की शरण हमेशा सुख देने वाली होती है और प्रकृति ही जगत की माता है, इसलिए उचित यही है कि जीव को प्रकृति की शरण में रहना चाहिए, जिससे सहज में ही आनंद रूपी झरना बहने लग जाएगा। शक्ति मरम मैं कहाँ बखानी, अब सुन सुत देवन कहानी। सकल भाव प्रकृति उपजाई, भाव ईश्वर असुर सुहाई। हे वत्स, मैंने शक्ति का रहस्य समझा दिया है, अब तुम देव उत्पत्ति सुनो। समस्त भाव प्रकृति शक्ति से ही पैदा होते हैं और ये भाव ही देवताओं व असुरों के रूप में जाने जाते हैं। असुर सकल तामस भावा, सतरज भाव देख कहावा। सो देवन हूँ मात प्रकृति मोरी, इंद्रादि देव जगत करोरी। तामसिक भाव असुर कहलाते हैं तथा सात्विक भावों से युक्त राजसिक भाव देवता कहलाते हैं। इस प्रकार देवताओं की उत्पत्ति भी मेरी प्रकृति शक्ति से ही होती है। इस प्रकार इंद्र आदि करोड़ों देवता जगत में पैदा हुए हैं। भाव हेतु मानस इच्छा आई, ताई हेतु भई कल्पना भाई। होई कल्पना मति अनुरूपा, सो भय नाना देवन रूपा। भावों के कारण मन में इच्छा पैदा हो जाती है और इच्छा से कल्पना पैदा हो जाती है तथा कल्पना बुद्धि के अनुरूप होती है, इसलिए नाना देवताओं का स्वरूप कल्पना में आ गया है। विप्रजन करही नाना कल्पना, ताते भई सब देव थरपना। भाव छाड़ नहीं देवन मर्मा, संक्षेप जान प्रकृति धर्मा। विद्वानों ने नाना कल्पना कर ली और कल्पना के अनुसार देवताओं की स्थापना कर दी। भाव के अलावा देव उत्पत्ति का कोई दूसरा रहस्य नहीं है। हे वत्स, संक्षेप में तुम इसे प्रकृति का धर्म मानकर चलो। जो जो कल्पना मन भई, सोई सोई स्थूल रूप धराय। विप्रजन मर्म जानही, मूढ़ जन वृथा फंसाए। जो जो विद्वानों ने कल्पनाएं की हैं वे स्थूल बनकर देवता का रूप ले चुकी है। विद्वान लोग इसके रहस्य को जानते हैं, परंतु मूर्ख लोग व्यर्थ में देव कल्पना में फंस जाते। धन्य धन्य जगत हितकारी, बूझा मर्म तोर मति अनुसारी। तुई सर्वस्व सर्व आधारा, तू प्रकृति मूल तुई प्रकृति पारा। हे जगत के हितकारी, मैं मेरी बुद्धि के अनुसार आपका रहस्य समझाऊं। हे प्रभु, तू ही सब कुछ है और तू ही सबका आधार है। तू ही प्रकृति का मूल है तथा तू ही प्रकृति से परे है। तू ही जगत पितु मातु सकला, तू ही पुरुष प्रबल नारी अबला। तू ही दृश्य तू ही जग दृष्टा, तू ही कर्ता भरता तू ही है सृष्टा। हे प्रभु, आप ही जगत के माता पिता हैं तथा आप ही पुरुष की प्रबलता है और आप ही अबला नारी हैं। आप ही जगत को देखने वाले हैं तथा आप ही दृश्य बनकर दिखने वाले हैं। आप ही प्रभु कर्ता भरता और जगत के सृष्टा हैं। तू ही देव अरु देवी सुहाई, वृथा मोर मति भरमाई। तू ही सकल मन अवमाना, क्षमा करऊं मोई कृपा निधाना। हे परमपिता, आप ही देवता और देवी के रूप में प्रकट होते हैं। मेरी बुद्धि तो व्यर्थ में भ्रमित हो रही थी। हे प्रभु, अब मेरे मन ने मान लिया है कि आप ही सब कुछ है, इसलिए हे कृपा निधान मुझे क्षमा कर दीजिए। मर्म अपार कोई सके जानी, तुम हेतु नहीं कोई ज्ञानी अज्ञानी। तुम समरस आनंद मूला, हरुनाथ मोर सब जग सूला। हे परमपिता, आपके रहस्य को पूर्ण रूप से कौन जान सकता है? आपके लिए तो कोई ज्ञानी अज्ञानी होता ही नहीं है। हे प्रभु, आप तो एक रस आनंद के मूल है, इसलिए प्रभु मेरे समस्त जगत के कष्टों को दूर कर दीजिए। रोम रोम तू रमै प्रभु, सकल घट घट तेरा बास।
सब कर सदा अकर्ता भया, तऊ जगते रहते उदास। हे प्रभु, आप रोम रोम में रमण करते हैं तथा प्रत्येक जीव के घट में निवास करते हैं। आप सब कुछ करने वाले होकर भी हमेशा जगत से उदासीन बने रहते हैं। तू जल प्रभु जीव लहर समाना, तू सागर जीव सरिता नाना, सब तू नहीं जग को आना, सकल पाल ही प्रकृति विधाना। हे परमपिता, आप जल के समान हैं और जीव आपकी लहर की तरह है। आप सागर की तरह है जिसमें जीव रूपी नदियां समाती रहती हैं। हे प्रभु, आप ही संसार में सब कुछ हैं, आपके अलावा दूसरा कोई नहीं है। आपकी प्रकृति ही समस्त सृष्टि का पालन कर रही है। नर्मदा सब ही एक समाना, लीला तोरी जग को नहीं जाना, नेति नेति चरु वेद बखानी, सब घट रहत को जानी। हे परमपिता, नर्मदा सब आपके लिए एक समान होते हैं। आपकी अद्भुत लीला को कोई नहीं जान पाता है। वेदों ने भी आपको नेति नेति बताया है तथा कुछ कुछ लोग ही आपको जान पाए हैं कि आप सबके हृदय में निवास करते हैं। तोर शरण सदा सुखदाई, अब मोर ही ये समझाई, सोनाथ शरण अब मैं चाहूं, सब छाड़ूं तो ही अब ध्याऊं। हे प्रभु, आपकी शरण सदा सुख देने वाली है, ये मेरे हृदय में समझ आ गया है। इसलिए हे परमपिता, मैं आपकी शरण चाहता हूँ तथा सब कुछ छोड़कर आप ही को याद करता हूँ। नाथ चराचर कृपा कीजिए, दृष्टि समता ही मोह दीजिए, सदा रहूं शरण में तोरी, ऐसी करहूं नाथ मति मोरी। हे जगत के स्वामी, मुझ पर ऐसी कृपा कीजिए जिससे मेरे हृदय में समता की दृष्टि आ जाए। हे परमपिता, मेरी बुद्धि ऐसी कर दीजिए जिससे मैं सदैव आपकी शरण में रहूं, सब में तुमको देख सकूं, ऐसी शक्ति दीजिए प्रभु मोय, कर्तापन में भूल हूं सब, तू ही करे अनुभव होय। हे परमपिता, मुझे ऐसी शक्ति दीजिए जिससे सब जगह मैं केवल आप ही आपको देखूं तथा मैं कर्तापन के भाव को भूल जाऊं और ऐसा अनुभव करने लग जाऊं कि सब कुछ आप ही कर रहे हैं। तुझ जिज्ञासु सुत प्रिय अति मोही, आरत हरऊं करूं सुखी तो ही, रही विज्ञान अखंड ही माही, आशीर वचन मम मिथ्या नाही। हे वत्स, तू जिज्ञासु है इसलिए मुझे बहुत प्रिय है, इसलिए मैं तेरे समस्त दुखों को दूर कर तुमको सुखी करता हूँ। तेरे हृदय में अखंड एक रस ज्ञान रहेगा, मेरा ये आशीर्वाद झूठा नहीं होगा। देव विपत सतावहि नहीं तो ही, रहिब प्रिय तू सदा मोही, तन मन निरोग रहिब काया, सतावहि नहीं तो तोरी माया। तुमको देवीय संकट नहीं सताएगा तथा तू सदा मेरा प्रिय बना रहेगा। तेरा तन और मन निरोग रहेगा तथा मेरी माया का प्रभाव भी तेरे ऊपर नहीं पड़ेगा। भोग जोग सब तुम ही समाना, तोर हृदय सदा मोर स्थाना, पाइब अनुग्रह सदा तू मोरा, जनहित करीब लिखा तोरा। तुम्हारे लिए भोग और योग दोनों समान होंगे तथा तुम्हारा हृदय सदा मेरा स्थान बना रहेगा। तू सदा मेरी कृपा प्राप्त करता रहेगा तथा तेरी लेखनी द्वारा लिखा हुआ जन कल्याण करे। प्रिय परिवार सदन सुखदाई, सब पाइब मोरे अनुग्रह भाई, तू मोर दूत कहूं सत्य बचना, हृदय मांझ समझ सब रचना। अच्छा परिवार और सुख देने वाला घर सब मेरी कृपा से प्राप्त होगा। हे वत्स, मैं सत्य कह रहा हूँ, तू ही मेरा संदेश वाहक है, हृदय के अंदर ही मेरी समस्त रचना को समझ। तू ही प्रिय पुत्र सुत मेरा, तू ही है प्रिय अंश मोर, माया दीवार जब मिटे, नहीं आदि अंत ना छोर। हे वत्स, तू ही मेरा प्रिय पुत्र है तथा तू ही मेरा प्रिय अंश है। जब तेरे और मेरे बीच से माया की दीवार हट जाती है तब न प्रारंभ ही रहता है, न अंत ही होता है और न ही कोई छोर ही आता है। धन्य धन्य परम हितकारी, तू सर्वस्व प्रभु जग पालन हारी, सकल ब्रह्मांड प्रभु दे तोरा, मिटई भरम सकल अब मोरा। हे परम हित करने वाले प्रभु, आप धन्य हैं। हे जगत का पालन करने वाले प्रभु, आप ही सब कुछ हैं। हे प्रभु, समस्त ब्रह्मांड ही आपका शरीर है, अब मेरा भ्रम मिट गया है। मोही दीन सकल प्रभु दयाला, जग हित अब कहूँ कृपाला, बहुरी विषाद प्रभु जग माही, जुगत सरलम
मुक्ति दे बताही। हे परमपिता, आपने मुझे तो सब कुछ दे दिया है, परंतु अब जगत के कल्याण के लिए कुछ कहिए। हे प्रभु, संसार में बहुत से दुख हैं, आते दुखों से मुक्त होने के सरल उपाय बता दीजिए। तन मन रहे निरोगी काया, सो कहूँ किछु सरल उपाया। सुत पर हित भाव जिन ही माही, तिन कहूँ दुर्लभ जग कछु नाही। मैं कुछ सरल उपाय बता रहा हूँ जिससे मन और तन दोनों निरोगी बने रहेंगे। हे वत्स, जिनके हृदय में परहित अर्थात आत्मा का हित का भाव बना रहता है, उनको संसार में कुछ भी दुर्लभ नहीं होता है। तुम धन परहित मन सूझा, ऐ सम नहीं जग कारज दूजा। अब कहूँ किछु जुगत बताई, मिटही कष्ट जगत सबाई। हे वत्स, तुम धन्य होगी, तुम्हारे अंदर आत्म कल्याण का भाव परहित जागृत हो गया है, क्योंकि इसके समान संसार में दूसरा कोई नहीं है। अब मैं कुछ उपाय बता रहा हूँ जिससे संसार में सभी कष्टों का निवारण हो जाएगा। बलमंद जगत सब सुत, प्रकृति मोरी उपजाय। सुख पावे जीव जब ही सच्चे ही प्रकृति रिझाय। हे वत्स, संसार में अच्छा बुरा सब मेरी प्रकृति शक्ति से पैदा होता है, इसलिए जो सच्चे हृदय से प्रकृति को प्रसन्न कर लेता है वो जीव हमेशा सुख प्राप्त करता रहता। प्रकृति अंग सब देव सुजाना, करू आराधना मन अनुमाना। जय विधि सक प्रकृति रिझाई, सो कहूँ सब उपाय बुझाईता है। हे वत्स, प्रकृति के अंगों में देवताओं की मन के अनुसार भावना करके आराधना करो। जिस प्रकार प्रकृति शक्ति प्रसन्न होती है वो सरल उपाय बताता हूँ, सुनो। शक्ति रिझावत विधि समझाऊं, जय अनुसर सब दिलाऊं। करूँ आराधना समरप सारी, कहूँ तू ही पितु मात हमारी। हे वत्स, शक्ति को प्रसन्न करने की विधि समझाता हूँ, सुनो। जो इस विधि का पालन करेंगे उनको मैं सब कुछ दिलाऊंगा। पूर्ण समर्पण के भाव से प्रार्थना करके कहना चाहिए कि हे परम शक्ति, आप ही मेरी माता और आप ही पिता हैं। नए सर्ग के अद्भुत तुरी करनी, सुन मातु मोरी अंतर नैनी। सब जग प्रेम सौहार्द अपारा, तोर व्यवस्था इही आचारा। हे अंतर्दृष्टि से देखने वाली माता, आपकी नैसर्गिक व्यवस्था अद्भुत है। आपकी व्यवस्था में समस्त संसार में अपार प्रेम और सौहार्द है। प्रेम और सौहार्द ही तेरी व्यवस्था का व्यवहार है। नहीं कोई बड़ छोट तो रहे तू, सकल मनोरथ मात तुम हे दे तू। मम कामना मातु सदा आधारी, पूर्ण करहूँ शरण तिहारी। हे माता, आपके लिए कोई भी बड़ा छोटा नहीं होता है। आप तो सबके मनोरथ पूर्ण करने वाली है। हे माता, मेरी इच्छा सात्विक है, इसलिए पूर्ण कर दीजिए, मैं आपकी शरण में हूँ। अब हूँ अजहूँ सुन बिनती मोरी, देहूँ आशीष मम मति भोरी। तन निरोग मन करी उल्लासा, कृपा तोर मातु सकल सुपास। हे माता, आज और अभी मेरी प्रार्थना सुनिए और मुझे आशीर्वाद दीजिए। मेरी बुद्धि तो बहुत भोली है, मेरे शरीर को निरोग कर दो और मन को प्रसन्न कर दीजिए। हे माता, आपकी कृपा से ये सब संभव हो जाता है। तू दयाल सहज हित करनी, जग करता भरता भव रमणी। सकल ब्रह्मांड मातु दे तोरा, जानु दास करी अनुग्रह थोरा। हे माता, तू सहज में ही दया करने वाली और मेरी भलाई करने वाली है। हे माता, आप जगत की कर्ता और भरण पोषण करने वाली है तथा भाव में रमण करने वाली है। हे माता, समस्त ब्रह्मांड ही आपका शरीर है, इसलिए आप मुझे अपना दास समझकर मुझ पर कृपा की। मंगल चाहूं मंगल दायनी, करु कृपा देहूं वही आज। सब तज शरण तेरी आऊं, पूर्ण करो मम सब का। हे मंगल करने वाली माता, मैं मंगल चाहता हूँ, इसलिए कृपा करके मंगल होने का आशीर्वाद दीजिए। हे माता, मैं सब छोड़कर आपकी शरण में आया हूँ, इसलिए मेरी मंगल इच्छा पूर्ण कर दीजिए। जय जय सूरज चंद धारणी, जय सौधा सौ बस बिहारणी। जय जय भूधरा मंगल करणी, जय मातु प्रकृति जग भरणी। हे सूर्य चंद्र आदि को धारण करने वाली माता, आपकी जय हो। हे स्वयं में स्थित रहने वाली तथा स्वयं की इच्छा अनुसार चलने वाली माता, आपकी जय हो। हे पृथ्वी को धारण करने वाली तथा मंगल करने वाली माता, आपकी जय हो। हे जगत का भरण पोषण करने वाली प्रकृति माता, आपकी जय हो। जय मंगला जय काला तीता काली, जय भव भव विभव मत वाली। जय रोग नाशनी अभय दात्री, जय प्रकाशनी जय काल रात्रि। हे मंगल करने वाली, आपकी जय हो। काल से अतीत माँ काली, आपकी जय हो। हे भाव रूप और भाव से परे अपनी ही मस्ती में मस्त रहने वाली माता, आपकी जय हो। सब रोगों का नाश करने वाली
अभय देने वाली माता आपकी जय हो। प्रकाश करने वाली वह काल रूपी रात्रि आपकी जय हो। जय मधुकटु अहंकार नाशनी, जय त्रिगुणमयी, जय भवतारिणी, जय मातु सब ग्रह नक्षत्र धारी, जय जननी जय जगत महतारी। समस्त प्रकार के मधु व कटु अहंकार का नाश करने वाली माता आपकी जय हो। हे त्रिगुणमयी व भाव रूपी भव से पार कराने वाली माता आपकी जय हो। हे समस्त ग्रह नक्षत्रों को धारण करने वाली माता आपकी जय हो। हे जगत जननी आपकी जय हो। हे माता आपकी जय हो। जय दिव्या जय दिव्य रूपणी, जय पूर्णा जय पूर्ण करणी, जय करुणामयी करुणा स्वरूपा, जय माता जय दिव्य अनु। हे दिव्य शक्ति आपकी जय हो। हे दिव्य रूप धारण करने वाली माता आपकी जय हो। हे पूर्णा समस्त इच्छा पूर्ण करने वाली माता आपकी जय हो। हे करुणामयी, हे करुणा के स्वरूप माता आपकी जय हो। हे प्रकृति माता आप दिव्य और अनुपम है, आपकी जय हो। जय आनंद करणी आनंद मूला, शरण तिहारी हर हूँ सब सूला। हे आनंद करने वाली आनंद की मूल माता आपकी जय हो। हे माता मैं आपकी शरण में हूँ, इसलिए मेरे समस्त कष्टों का निवारण कर दीजिए। मैं सुत तू मात अमार, सब जग तोरई संतान, अनुग्रह अब कर हूँ मातु, तू जग जननी महान। हे माता मैं आपका पुत्र हूँ तथा आप ही मेरी माता हैं तथा समस्त संसार ही आपकी संतान है, इसलिए हे जगत जननी माता मुझ पर कृपा। यही विधि करहूँ अनुराधन, इच्छा पूर्ण बस यही साधन, नयन मूंद श्वास संहारे, मातु मातु बस कीजिए। इस प्रकार प्रकृति शक्ति के आराधना करने से सब सात्विक इच्छाएं पूर्ण हो जाती हैं। सच्चे मन से आराधना करके आंखें बंद कर श्वास पर ध्यान देकर बार बार माता प्रकृति को पुकारें। चारही दिए लाई मन इच्छा जो ही, करी समरप मुक्त अब हो ही, लावही भाव अब मन माही, करत पूर्ण मातु सबाई। मन में जो भी इच्छा हो माता प्रकृति को समर्पित करके मुक्त हो जाएं तथा मन में भाव लाएं कि माता मेरी इच्छा को पूर्ण कर रही है। ग्रह नक्षत्र सकल ब्रह्मांडा, होत अनुकूल कृपा अखंडा, चराचर होवत अनुकूला, मिटन लाग ही जग सब सूला। मन में भावना लाएं कि समस्त ग्रह नक्षत्र ब्रह्मांड सहित माता प्रकृति की अखंड कृपा से मेरे अनुकूल हो रहे हैं। समस्त चराचर जगत भी मेरे अनुकूल हो रहा है तथा तीनों प्रकार के तापों का कष्ट मिट रहा है। मनोल्लास होत निरोगी काया, सपंदन देह आनंद छाया, मंद सुगंध चलत बयारी, मिलित है मातु कृपा अपारी। मेरा मन उत्साहित हो रहा है तथा शरीर निरोगी हो रहा है, शरीर में सपंदन हो रहा है तथा आनंद छा रहा है। मंद मंद सुगंध हवा चल रही है तथा हवा के माध्यम से माता की अपार कृपा प्राप्त हो रही है। कण कण लता बिटप नाना, उमंग उत्साही अनुमाना, हरि होई मित विषमता गई, कामना पूर्ण सब विद भई। मन में भावना करनी चाहिए कि कण कण और लताओं पेड़ पौधों आदि में उमंग और उत्साह छा रहा है तथा दुश्मन भी मित्र बन रहे हैं और सब प्रतिकूलता हटती जा रही है तथा मेरी कामना सब प्रकार से पूर्ण होती जा रही है। धन्य धन्य मातु तोई धन्य धन्य जग हितकारी, धन्य धन्य अब मैं भयऊं पूर्ण होवत इच्छा सारी। हे प्रकृति माता आप धन्य हैं। हे जग का हित करने वाली माता आप धन्य हैं। हे माता मेरी इच्छा पूर्ण हो रही है इसलिए मैं भी धन्य हो गया हूँ। मन ते कर ही प्रगट आभारा, यही विधि पावहि कृपा अपारा, धन्य प्रभु तुम मर्म बुझाई, जनहित किछु मंत्र देव बताई। मन ही मन माता प्रकृति का आभार व्यक्त करें, ऐसा करने पर प्रकृति शक्ति की अपार कृपा प्राप्त हो जाती है। हे परमपिता आप धन्य हैं जो आपने मुझे रहस्य बताया है। अब मुझे जन कल्याण के लिए कुछ मंत्र बता दीजिए। जीव सता वही जग नाना रोगा, लगत वृथा जग सब भोगा, सुन सुत तुम अति प्रिय मोही, कहूँ जुगत जनहित तोही। हे प्रभु संसार में जीव को नाना प्रकार के रोग सताते हैं जिससे संसार के सुख भी व्यर्थ लगने लग जाते हैं। हे वत्स तुम मुझे अति प्रिय हो इसलिए जन कल्याण के लिए तुम्हें सरल उपाय बताता हूँ, सुनो। सो रोग नाशन कहूँ उपाय, करूँ अनुपान आरोग्य आई, जल लही निज दाहिन हाथा, तुलहई बाम पाँव अरु हाथा। रोग मुक्ति के लिए सरल उपाय बता रहा हूँ जिसका श्रद्धा पूर्वक पालन करने से आरोग्य की प्राप्ति हो जाती है। स्वयं के दाहिने हाथ में जल ले और अपना बायां पाँव और बायां हाथ ऊपर उठा ले। 3 बार मन मन उच्चारूं, हे जल देव वरुण मोय संहारो, सब औषध रस नीर सुहाई, सो कृपा
कृपा करहूँ वरुण आई। 3 बार मन ही मन जल देवता वरुण का नाम लें और प्रार्थना करें कि हे जल देव वरुण मुझे संभालो अर्थात मेरी रक्षा करो। हे वरुण देव समस्त औषधियों का रस तो जल ही है, इसलिए आप कृपा कीजिए। तुम्हारी कृपा है वरुण देवा, जल बने औषधि कर ही सेवा। सहित श्रद्धा में करहूँ पाना, भरोस तुम्हारे नहीं कौआना। हे वरुण देव आपकी कृपा से जल ही औषधि बनकर सेवा का काम करती है, अर्थात रोगों का नाश कर देती है, इसलिए मैं जल का श्रद्धा पूर्वक पान करता हूँ। आपके अलावा मेरा और कोई नहीं है। मुक्त करहूँ मोहि सकल पापा, मूत्र मार्ग निकसई सब तापा। अजहूँ अभऊ मोहि करूँ निरोगा, संभव सब तुम्हारी कृपा जोगा। हे वरुण देव मुझे तुरंत समस्त पापों से मुक्त कर दो, जिससे मूत्र मार्ग से मेरे समस्त विकार बाहर निकल जाएं। मुझे आज अभी निरोग कर दो, आपकी कृपा के योग से ये सब संभव है। श्रद्धा सहित जल पान कर, मन ही मन करे विचार। मूत्र मार्ग विकार निकसत, वरुण देव कृपा की न अपार। इस प्रकार प्रार्थना करके हाथ में लिए हुए जल को श्रद्धा पूर्वक ग्रहण कर लें तथा मन ही मन विचार करें कि वरुण देव की अपार कृपा से मेरे समस्त विकार मूत्र मार्ग से बाहर निकल रहे हैं। किछु क्षण पुनि कर जल लही, बाँव पाँव हाथ पुनि तुलहई। वरुण देव पुनि करी आवाना, लही जल 3 घूंट समाना। थोड़ी देर बाद पुनः हाथ में जल लें और बाएं हाथ और पाँव को ऊपर उठाकर पुनः वरुण देव का आवाहन करें और 3 घूंट के समान जल पी लें। मुक्ति देव मोहि सब पापा, करहूँ ग्रहण आपन आपा। ई करही नित्य 5 बारा, होवई निरोग निरे विकारा। हे वरुण देव मुझे सब पापों से मुक्त कर दो, आपके ही जल को ग्रहण करता हूँ। जो इस प्रकार वरुण देव का आवाहन करके प्रतिदिन 5 बार जल ग्रहण करते हैं वे निरोग और निर्विकार हो जाते हैं। कट ही रोग ज्ञात अज्ञाता, मानस पाप मिटई सब तापा। जल ही औषध सकल संसारा, जल देव वही शक्ति अपारा। इससे समस्त ज्ञात और अज्ञात रोगों का नाश हो जाता है तथा मानसिक पाप और शारीरिक कष्ट सब मिट जाते हैं। संसार में जल ही औषधि होता है, क्योंकि जल देव में अपार शक्ति होती है। होई ज्वर जही इक तारा, कहूँ सुत तोई उपचारा। प्रातः काल उठ करे सनाना, नयन मूंद धर प्रकृति ध्याना। अगर एक तारा बुखार हो तो सुनो, तुम्हें उपचार बताता हूँ। प्रातः काल उठकर स्नान आदि करके तथा आंख बंद करके प्रकृति का ध्यान धरना चाहिए। निश्चल मन याद करूं, सुनो मोरी प्रकृति मातु। ज्वर व्याकुल करते अति जरत, तड़फत सब गातु। हे प्रकृति माता मैं आपको निर्मल मन से याद करता हूँ। मैं बुखार से बहुत पीड़ित हो रहा हूँ तथा मेरे अंग जल रहे हैं और तड़प रहे हैं। निश्चल मन करूँ अनुरोधा, सुनहु मात प्रकृति पुरोधा। ज्वर करते अति व्याकुल, कफ पित्त वात भय प्रतिकूल। हे प्रकृति माता मैं आपसे निर्मल मन से अनुरोध कर रहा हूँ। हे माँ मुझे बुखार ने बहुत व्याकुल कर दिया है और कफ पित्त वात भी प्रतिकूल हो गए हैं। कंपित गात मन मचलाई, दया करूं ज्वर देऊं भगाई। निश्चल मन कह आर्त बानी, 3 घूंट बासन ले पानी। हे माता मेरे अंग कंपित हो रहे हैं और मन मचल रहा है, अतः आप मेरे बुखार को दूर कर दो। इस प्रकार निर्मल मन से आर्त प्रार्थना करके बर्तन में 3 घूंट पानी ले लें। 1 पद 2 पद 3 पद जीवाणु, सकल नसै हूँ जल परिमाणु। इक तरह चाहे होय अन बुखारू, सकल भगऊं ई जल आहारू। चाहे 1 पदीय जीवाणु हो या 2 पैरों या 3 पैरों वाले जीवाणु हो, इस जल के सेवन से सब नाश को प्राप्त हो। चाहे इकतारा बुखार हो या अन्य कोई सा भी बुखार हो, इस जल के सेवन से नष्ट हो जाए। लही जल एई विधि 7 बारा, 2 घड़ी अंतर रखी किसारा। ई भांति कही करी जल पाना, मिटही ज्वर मम बचन प्रमाना। इस प्रकार 7 बार बोलकर 2-2 घंटे के समान अंतर से 7 बार जल का ग्रहण करने से किसी भी प्रकार का बुखार चला जाता है। मेरे वचन ही इसका प्रमाण है। श्रद्धा से जल पान करे, सब विधि ज्वर भग जाए। अंतर मन आभार से, सब संकट सहज कटाए। श्रद्धा पूर्वक जल ग्रहण करने से सब प्रकार का बुखार दूर हो जाता है और अंतःस्थल से प्रकृति का आभार प्रकट करने से सहज में ही सब संकट कट जाते हैं। मन अशांत जो चिंता सताई, सरल रहा देहूं सो बताई। उठई प्रात करी रवि दर्शन, दौ कर जोरी करहु घर्षण।
अगर मन अशांत हो और चिंता सताती हो तो चिंता मुक्ति का सरल रास्ता बताता हूँ, सुनो। प्रातःकाल उठकर सूर्य का दर्शन करके दोनों हाथों को जोड़कर मसलना चाहिए। पुनि निज नयन रखई हाथा, पुनि दर्शन पुनि घर्षण ताता, यही क्रिया करही 10-12, प्रति बार क्रम क्रम लाई विचारा। दोनों हाथों को मलकर स्वयं की आंखों के लगाए तथा पुनः सूर्य का दर्शन करें और फिर हाथों का घर्षण करें। इस क्रिया को 10 बार करना चाहिए तथा बार बार मन में विचार लाना चाहिए। प्रथम कहें हे सूरज देवा, मन विकार सकल हर हूँ लेवा, रश्मि तुम्हारे जलावे विकारा, सो सब जल ही चिंत्या विचारा। कि सबसे पहले कहना चाहिए कि हे सूर्य देव, आप मेरे मन के समस्त विकारों को दूर कर दो। हे सूर्य देव, आपकी किरणें मेरे समस्त विकारों को जला रही है, इसलिए मेरी चिंता के समस्त विचार जल रहे हैं। रश्मि तुम्हारे करत परवेशा, होवत भस्म सकल कलेसा, पायूं तेज अपार तुम्हारा, ताते भयूं मन मोर सकारा। हे सूर्य देव, आपकी किरणें मेरे अंदर प्रवेश कर रही हैं, जिससे मेरे समस्त कलेशों का नाश हो रहा है। मैं आपका तेज प्राप्त कर रहा हूँ, जिससे मेरा मन सात्विक विचारों वाला हो रहा है। ज्ञान बात सब विकार जलाई, भयूं शुद्ध धन तोर प्रभुताई, भई उदान अब परिष्कारी, विकार सकल रश्मि जला डारी। हे सूर्य देव, आपकी किरणों ने मेरी व्यान वायु के समस्त विकार जला डाले हैं, जिससे व्यान वायु शुद्ध हो गई है। आप धन्य हैं, मेरी उदान वायु भी शुद्ध हो गई है, क्योंकि आपकी किरणों ने मेरे समस्त विकार जला डाले हैं। अपान अब पावन भई, भस्मीभूत सकल विकार, विगत वासना सब अब बढ़ही सहज आचार। मेरी अपान वायु भी पवित्र हो गई है और मेरे समस्त विकार जल गए हैं, जिससे मेरी समस्त वासनाएं मिट गई है और मेरे अंदर सहजता बढ़ रही है। क्रीकर धनंजय देवदत्त नागा, गंधर्वादि विकार गयऊं भागा, भई प्राण अब अति बलवाना, करत समान कारज समाना। क्रीकर धनंजय देवदत्त नाग और गंधर्व प्राणवायु के समस्त विकार मिट गए हैं और प्राणवायु अब बहुत शक्तिशाली हो गई है तथा समान वायु सामान्य कार्य करने लगी है। कई भांति करही मने विचारा, प्रगटा वही हृदय माज आभारा, धन धन रवि धन्य दिवाकर, धन्य रश्मिपति धन्य प्रभाकर। इस प्रकार मन में विचार लाकर हृदय से सूर्य देव का आभार व्यक्त करें कि हे सूर्य देव, आप धन्य हैं, हे दिवाकर आप धन्य हैं, हे रश्मिपति हे प्रभाकर आप धन्य है। जय मित्राय जय आदित्यम, जय खगाय जय सर्वागतम, जय अरुणाय जय त्रितापनाशकम, जय तेज पुंजम दीप्त मंडलाकरम। हे मित्राय हे आदित्याय आपकी जय हो, हे खगाय हे सर्वत्र गमन करने वाले आपकी जय हो, हे अरुणाय हे तीनों तापों का नाश करने वाले आपकी जय हो, हे तेज पुंज हे दीप्त मंडलाकार आपकी जय हो। जय पुषाण जय आत्मानम, जय वनिस्पताय कोटि नम नम, जय वेगवानम जय धर्मवानम, जय सूरज देव सत सत नमनम। हे पुषाण हे आत्मानम आपकी जय हो, हे वनस्पति के मालिक आपकी जय हो, आपको करोड़ों नमस्कार। हे वेगवान हे धर्मवान हे सूर्य देव आपकी जय हो, हे देव आपको सैकड़ों नमस्कार। जय जय जग प्रतिपालकम, अहम तमेव शरणागतम, मम तापता पाप हर तु देवम, तमेव शरणम तमेव शरणम। हे जग का पालन करने वाले आपकी जय हो, मैं आपकी शरण में आया हूँ। हे देव आप मेरे समस्त पापों के कष्ट को दूर कर दो, मैं आपकी शरण में हूँ, मैं आपकी शरण में हूँ। यही भांति विनय करी जो नित्य करे ही प्रणाम, बल बुद्धि आरोग्य मिले मन पावहि पूर्ण विश्राम। इस प्रकार निर्मल मन से जो नित्य सूर्य देव को प्रणाम करते हैं उनको बल बुद्धि और आरोग्य की प्राप्ति होगी तथा उनका मन पूर्ण शांति को प्राप्त कर लेगा। सुत चित वित उभय अपारा, चितते मैं वितते जगत पसारा, बिन वित नहीं सुख जग होई, बिन सुख सहजन हो वही कोई। हे वत्स, संसार में चित्त और वित्त दोनों की शक्ति अपार होती है। चित्त प्रबल होने पर मैं आभासित होता हूँ और वित्त प्रबल होने पर जगत का विस्तार होता है। बिना धन के संसार में सुख नहीं
हो पाता है और बिना सुख के कोई सहज नहीं हो सकता है। धन हेतु कहूँ जुगत तो ही ताते निर्भय सहज जग होई। जग धन धान्य संपदा सारी हो वही सकल प्रकृति अनुसारी। इसलिए मैं तुम्हें धन प्राप्त करने की सरल युक्ति बताता हूँ जिससे संसार में तुम्हारा सहज निर्वाह हो जाएगा। संसार में धन दौलत आदि की प्राप्ति प्रकृति के अनुसार होती है। दरिद्रता देतु कष्ट अपारी ज्ञानी ही कर ही विकारी। सोचित जाए प्रकृति सरना करे ही आराधन जानी पूर्णा। संसार में दरिद्रता से बहुत कष्ट होते हैं। गरीबी ज्ञानियों के हृदय में भी विकार पैदा कर देती है। इसलिए उचित यही है कि प्रकृति शक्ति को पूर्ण करने वाली मानकर उसकी शरण में जाकर प्रार्थना करनी चाहिए। करिमन निर्मल कहि विचारी मातु सुनऊ बिनती हमारी। सकल संपदा तू अधिकारी जानी आयऊ शरण तिहारी। मन को निर्मल कर भाव लाना चाहिए और प्रकृति माता से प्रार्थना करनी चाहिए कि हे माता, आप ही समस्त संपदा की मालिक हैं। मैं ये जानकर ही आपकी शरण में आया हूँ। निज सुत जानी करूँ हम अनुकंपा। मातु मोहि देव धन संपदा। जोग यज्ञ करहि बहुदाना। सोई दे मातु पण कोटि समाना। हे प्रकृति माता, मुझे आपका पुत्र जानकर मुझ पर कृपा कीजिए और मुझे धन संपदा दीजिए। हे माता, मैं योग यज्ञ और दान करूंगा, इसलिए मुझे करोड़ों धन संपदा चाहिए। धन दौलत सुख संपदा देहु मात वैभव अपार। मन इच्छा पूर्ण करूं जाते सकूं करी उपकार। हे माता, मुझे धन दौलत सुख संपदा और अपार वैभव दीजिए। हे माता, मेरे मन की इच्छा पूर्ण कर दीजिए जिससे मैं परोपकार कर सकूं। यही बोली ले तीन उसासा। नैन बंद कर ही आभासा। मंद सुगंध चले बयारी। यह मम इच्छा ब्रह्मांड पसारी। विनय पूर्वक प्रार्थना करके 3 बार लंबे श्वास लें और आंखें बंद कर मन में अनुभव करें कि मंद मंद सुगंधित हवा चल रही है और इस मंद सुगंध हवा के साथ मेरी इच्छाएं समस्त ब्रह्मांड में फैल रही है। होवत पूर्ण मातु कृपा तोरी। उमगत विश्वास ही मोरी। ग्रहादि सकल होत अनुकूला। देव सकल बरसावत फूला। हे माता, आपकी कृपा से मेरी इच्छा पूरी हो रही है तथा मेरे हृदय में विश्वास पैदा हो रहा है। समस्त ग्रह नक्षत्र मेरे अनुकूल हो रहे हैं और देवगण फूल बरसा रहे हैं। मातु तुम कीन कृपा अपारी। धन्य धन्य मैं बहुत आभारी। निस दिवस बढ़त धने अपारा। मम ही आवत निर्मल आचारा। हे माता, आपने मुझ पर अपार कृपा की है, इसलिए मैं आपका बहुत बड़ा आभारी हूँ। रात दिन मेरा धन बढ़ रहा है और मेरा व्यवहार निर्मल होता जा रहा है। धन्य धन्य मातु कृपा करनी। धन्य धन्य दारिद्र्य हरणी। धन्य मातु तू इच्छा रमणी। धन्य जननी तू पूर्ण करनी। हे कृपा करने वाली माता, आप धन्य हैं। हे दुख दारिद्र का हरण करने वाली माता, आप धन्य हैं। हे इच्छा में रमण करने वाली माता, आप धन्य हैं। हे इच्छा पूर्ण करने वाली माता, आप धन्य है। तू ही इच्छा तू ही पूर्णा। तू ही दाता तू ही लेत। तू ही करता तू ही भरता। मम हृदय अब तू चेत। हे माता, आप ही इच्छा है और आप ही इच्छा पूर्ण करने वाली है। हे माता, आप ही देने वाली है और आप ही लेने वाली है। हे माता, आप ही करता और भरता है, इसलिए आप मेरे हृदय में प्रकट होइए। जय राम। रामो नारायण नारायण नारायण। ओमो नारायण नारायण नारायण। ओम नारायण नारायण नारायण। ओम नारायण नारायण नारायण। रामो नारायण नारायण नारायण। रामो नारायण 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 नारायण। रामो नारायण नारायण रामो नारायण नारायण नारायण। रामो नारायण नारायण। ओम नारायण नारायण नारायण। ओम नारायण नारायण। जय रामो नारायण
रामो नारायण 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 रामो नारायण नारायण रे रामो नारायण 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 रामो नारायण जय रामो नारायण नारायण नारायण